तो है गाइस, आपने लग लिया होगा। तो आज हम क्या करने वाले, तो आज हम करने वाले डेजर्ट और वुड पिकर की। तो लग जा भाई, चल भाई, पीछे से पिचका दिया भाई। भाई भाई बंदे को सांस तो लेना चाहिए। भाई क्या गन लेके आए भाई ये? भाई ये क्या बात हो गई? बच्चे को सांस तो लेने दो। भाई क्या लगा रे वन टैप? तो भाई ये गन क्या लेके आया भाई? हे जी क्या बात करते हो? अबे भाई क्या गन यूज कर रहा है बे मादर? भाई भाई तभी मैं सोचूं चला गया। Double takedown. Triple takedown. Quadra takedown. भाई मैं तो आगे पीछे से भाग जा रहे भाई। भाई उसको लगा था वन टैप यार। भाई लगते वन टैप भाई इसीलिए मैं बाहर निकल गया, मुझे पता था ऐसा ही होने वाला है।
हेलो कर पीएस ना सीएस सीएस कर सीएस हाँ चल ठीक है पीएस